गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज का सफ़र शुरू हो चुका है। हम आज जा रहे हैं रांची से लगभग 42 से 45 किलोमीटर दूर एक जलप्रपात जिसका नाम है सीता जलप्रपात। तो दोस्तों इसी रूट में और एक जलप्रपात है जिसका नाम है जोन्हा। तो दोस्तों आज दोनों जगह एक्सप्लोर करने वाले हैं। इस वीडियो में आप लोगों को सीता जलप्रपात के वीडियो देखने को मिलेंगे। इस ब्लॉग के बाद आप लोगों के बीच जोन्हा जलप्रपात का ब्लॉग भी बहुत जल्द आने वाला है। इस चौक से दाहिने ओर जाने से हमें जोन्हा जलप्रपात देखने को मिलेगा, वहीं बाईं ओर जाने से सीता जलप्रपात। नमस्कार दोस्तों, मेरा मन एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं जोन्हा और सीता फॉल घूमने आया हूं। तो दोस्तों अभी जोन्हा फॉल और सीता फॉल का रोड जहां से अलग होती है वहां से मैं लगभग 1 से 1.5 किलोमीटर आगे बढ़ चुका हूं। अभी मैं सीता फॉल जा रहा हूं और मेरे पीछे जो ये रोड है ये सीता फॉल जाने वाली रोड है। तो दोस्तों अभी थोड़ी देर बाद मैं आप लोगों को सीता फॉल का नज़ारा दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए और चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का आइकन भी ज़रूर दबाएँ। So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
के बेल का आइकन भी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।